हे गाइस, आज हम बात करने वाले हैं एक नए प्रोडक्ट की जो एक गेमिंग हेडफोन है। आपको देखते ही पता चल गया होगा कि मैं इस गेमिंग हेडफोन की बात करने वाला हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास ये है गेमिंग हेडफोन है जो कि हमारे हाथ में आ चुका है और हम इसका अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने वाले हैं आपके लिए। तो फाइनली बॉक्स के बाहर आ चुके हैं ये हेडफोन्स आपके। आप देख सकते हैं मैंने अभी ये जो हेडफोन्स हैं मैंने सिंपल से अमेज़ॉन के ऊपर से परचेज़ किए हैं। ये कुछ मुझे 900 में पड़े हैं, मतलब कि 900 रुपये में। तो इसकी क्वालिटी के हिसाब से, इसकी प्राइस के हिसाब से ये एकदम बढ़िया क्वालिटी है इसकी, एकदम से अच्छा इसका साउंड क्वालिटी है, एकदम से डिज़ाइन भी अच्छी है, बाकी सब ठीक ठाक है। बाकी वो आप पे डिपेंड करता है आप लेते हैं या नहीं। मेरे हिसाब से एकदम बेस्ट गेमिंग हेडफोन है। मैं कहीं अभी ब्रांडिंग नहीं कर रहा हूँ, कोई भी वो नहीं है मेरा, जस्ट मैं आपके लिए इंफॉर्मेशन के लिए आपको बता रहा हूँ कि ये हेडफोन्स काफ़ी अच्छे हैं। 900 रुपये के लिए यही पर्पज़ है कि आपको मैं कुछ बढ़िया, अच्छी और सच्ची इन्फॉर्मेशन दे सकूँ। कॉस्मिक बाइट के हेडफोन्स हैं GS410। ये आपको मिलते हैं कुछ इस तरह से कि आपको इसमें मिलता है एक एक्सटर्नल माइक जो ये रहा, और ये आपको मिल जाता है सिंगल 3.5 mm जैक के साथ ऑडियो और माइक, और ये कंपेटिबल है PC, PS4, लैपटॉप, Xbox, कहीं भी सब में चल जाता है। इसकी क्वालिटी एकदम अच्छी है और आप इस पे डिज़ाइन देख सकते हैं। मैंने आर्मी के डिज़ाइन वाला बनाया हुआ है। ये एक सिंपल सा गेमिंग हेडसेट है। ये ऐसे फोल्ड भी हो सकता है, और इसके साथ ये जो आया है एक माइक, जब ईयरफोन्स में माइक आता है वैसे ही है, बट ये माइक नहीं है। ये है वॉल्यूम कंट्रोलर। यहाँ से आप ऐसे करके वॉल्यूम को डाउन कर सकते हो, ऐसे ऊपर करके वॉल्यूम अप कर सकते हो, और यहाँ पे आप साइड में से एक बटन दिया हुआ है ऑन और ऑफ का। ये है एक्सटर्नल माइक ऑन करने के लिए और ऑफ करने के लिए। और ये आता है वायर्ड है ये। दिस इज़ नॉट अ ब्लूटूथ और वायरलेस, दिस इज़ ओनली वायर। स्पेसिफिक्स है, सब कैसा है, इसकी डिज़ाइन वगैरह मैंने सब आपको दिखा दिया है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए